हेलो, जय हिंद साथियों। आई होप आप सब मज़े में होंगे। आज मैं आपको एक पौराणिक मंदिर ले जाने वाला हूँ। वहाँ वो कहाँ आया है, किसका मंदिर है और वहाँ क्या प्रसादी हम धरते हैं और किसके लिए मन्नत रखते हैं। मैं सब कुछ आज आपको दिखाऊंगा, इसलिए आप मेरे साथ जुड़े रहिए। दोस्तों, तो हम आ गए हैं गोंडल तालुका के अनीड़ा गांव में, जहां मैं बात कर रहा था कि मैं आपको एक पौराणिक मंदिर दिखाऊंगा। आप ये देख सकते हैं गांव का नज़ारा, और ये है अनीड़ा गांव। और यहाँ जो दाड़मा दादा का मंदिर है वो है। यहाँ प्रसादी के रूप में जो दाड़िया होते हैं वो रखते हैं, और यहाँ मन्नत इसलिए रखते हैं कि जो खांसी या उधरस आती है तो वो मिट जाती है। इसलिए जब हम छोटे थे तब यहाँ खेलने के लिए आया करते थे। और यहाँ ऐसे भी है कि जो ये बीच में सब जगह देख रहे हैं वहाँ से निकलते थे, तो भगवान से अच्छा ब्लेसिंग मिलता था, और अभी भी मिलते हैं। और वो हमारे लिए बहुत ही अच्छा है। આવી જાય ઉલટી આવી જાય પગેથી ન આવી હલી પગ ઓમે આવા ન દેવાય આગળ પેલા એક વાર આ રૂમાલ લેવાની और यहाँ क्या होता है कि जो प्रसादी होती है वो हम घर पे नहीं ले जा सकते, और यहाँ मंदिर पे रह के खाने की होती है। तो ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग और पौराणिक वीडियो देखने के लिए आप मेरे चैनल से जुड़ सकते हैं, और ज़रूर जुड़िए। और हम ऐसे ऐसे ही कुछ इंटरेस्टिंग आपके लिए लेके आते रहेंगे। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, शेयर करें और लाइक करें। धन्यवाद और अपना ख्याल रखें। जय हिंद।